अस्सलाम वालेकुम फूडी, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं। अच्छा, मैं अभी एक कावा बनाने लगा था जो कि आपको अगर पेट में दर्द है या गला ख़राब है तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सादा इंग्रेडिएंट्स हैं इसके। वाइट मिंट लिया, ड्राई मिंट लिया 1 टीस्पून, एक इलायची 1 टीस्पून, सौंफ तकरीबन ½ टीस्पून, अजवाइन और ये बिल्कुल 1 चुटकी के बराबर काली पत्ती ली है और 1 टीस्पून मैंने शुगर ली है। ये तकरीबन 2 बंदों के लिए मैं बना रहा हूँ। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो इसकी क्वांटिटी को आप उसी हिसाब से डबल कर सकते हैं। अभी देख मैंने पानी रख लिया है, मुझे 2 बंदों के लिए बनाना था इसलिए मैंने छोटी सी देगची रखी है, देखिए छन्ना। सो मैं सारे इंग्रेडिएंट्स को इसके अंदर डाल देता हूँ और इसको हमने तकरीबन दरमियानी आंच पे पकाना है तकरीबन 10 मिनट के लिए, जब इसका कलर अच्छी तरह आ जाए, गाढ़ा हो जाए। अच्छा फ्रेंड्स, कावा जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसको कप में निकाल लेते हैं। फ्रेंड जैसे कि देख सकते हैं हमारा कावा तैयार हो चुका है। बहुत ही इजी रेसिपी है और जो कि 10 मिनट के अंदर आपका कावा तैयार हो जाए। तो ये कावा गले की खराशी और उसके अलावा पेट का प्रॉब्लम के लिए बहुत ही बेहतरीन है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा और अगर अच्छी रेसिपी लगे तो आप उसको शेयर भी कर सकते हैं। और इसी दुआ के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा कि जहाँ पर भी रहें आप हंसते मुस्कुराते रहें और खुश रहें और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।